तुलसी अर्क ऐसी दवाई जो 5 तुलसी से मिलकर बनी है। जंगली तुलसी हो गई, नॉर्मल तुलसी हो गई, हमारी राम तुलसी, वन तुलसी, मरुआ, इन सब से मिलकर बना हुआ है। अगर हम बात करें इसके काम की तो इतनी बेहतरीन इसका रिजल्ट है। साइनस वालों के लिए ये रामबाण इलाज है। साथ ही इम्यूनिटी इससे अच्छा और कोई बढ़ा नहीं सकता। हमारी जो बॉडी की इम्यूनिटी है बच्चों की बहुत ही जल्दी बढ़ा देती है। अब इसका उपयोग कैसे करना है? एक बूंद को 4 से 5 बार पानी में डालकर पीना है। हमें बहुत बेहतरीन इसका रिजल्ट आपको दिखेगा। और तुलसी अर्क आपको बहुत सारी कंपनी में मिल जाएगा, आप कोई सा भी ले लें, लेकिन लेना थोड़ा अच्छी कंपनी का। और बहुत बढ़िया इसका रिजल्ट है। बुखार तोड़ने में काम आता है, सर्दी, खांसी, सांस सब में इसका उपयोग कर सकते हैं।